अस्सलामुअलैकुम। तो पहली मेरी मोहब्बत, लव बर्ड्स, कॉकटेल एंड बजिस। तो जिन जिन लोगों ने हैंड टेम करने हैं तो सुबह और शाम 2 टाइम आप लोग इनको फीड करवाओ, हैंड फीड। इंशाल्लाह जिस तरह देखें मेरे पास ये आ रहे हैं, हाथ पे आ रहे हैं, इसी तरह आप लोगों के हैंड्स पे भी आएंगे। जब भी आप लोग, ये इनका डर ख़त्म होना चाहिए। जब इनका डर ख़त्म हो जाएगा तो इसी तरीके से आपके पास हैंड फीड करेंगे, आपके हाथ पे आएंगे, आपका टेम बर्ड्स होगा। ये देख ले, मैं इनको टेम कर रहा हूँ, ये मेरा सेकंड डे है इनको टेम करने का। फर्स्ट डे तो मैंने वैसे ही इनको हाथ पे लगाया, ठीक है। ये सेकंड डे के मैं इनको दिखा रहा हूँ आपको। हैंड टेम बहुत इजी है। लोग कहते हैं जी बहुत मुश्किल है, जंगली बर्ड्स है, ये है वो है। कुछ भी नहीं है। जस्ट आप लोग उनको सुबह और शाम अपने हाथ पे दाना दो, इंशाल्लाह इनका डर ख़त्म होगा और आप लोगों के पास ये हैंड पे आएंगे, हाथ पे जितना टाइम। ये देखें मैं इनको फीड दे रहा हूँ और अच्छा हो रहा है। इंशाल्लाह आप भी करो। अल्लाह हाफिज़।